तो आप लोग ये देख सकते हैं आज का नज़ारा, जो आज का खास है, आज का बेस खास। कितना पानी है डैम में, देखिए प्रियंशु को। और ये डैम ऐसा कर दिया भगवान, एक ही रात में पूरा तालाब नदी सब भर दिया। प्रियंशु कैसा लग रहा है एक दिन का बरसात का पानी? ऐसे 7 दिन दिया तो बस हो गया काम। देखिएगा इस लड़के जो है बीच में वहाँ घुसने की कोशिश कर रहे हैं। इन लोगों का डर नहीं है जिंदगी में इतना पानी में। चलिए देखिए बस पानी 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 पानी। चलते हैं घर की ओर। प्रियंशु को गाड़ी चलाना देख लेंगे तो पागल हो जाएंगे।